नमस्कार साथियों, हमारे YouTube चैनल में स्वागत है। अभी हम दिखा रहा हूँ टी गुड्डी 11 टायर है। इनके ऊपर कौन सा पेंटिंग होगा, कौन सा होना भाई पेंट? पीला येलो जॉन्डियर। ओके, 11-16 ट्रैक्टर फ्रंट टायर। गिरन टायर सर्विस के दुकान में आप सभी आने का प्रयास करें। गढ़शंकर रोड, नमशहर। 12 प्लाई का टायर है, अलायंस कंपनी। इनके साथ साथ हम दिखा देंगे 750 नंबर टायर हॉकी गुड्डी। 750, 60, 30.5 टायर साइज है। हॉकी गुड्डी टायर है। चौड़े चौड़े टायर खरीदने के लिए गिरन टायर सर्विस के दुकान में पहुँचे। नमस्कार साथियों, हमारे YouTube में आप सभी को पता ही है हर रोज़ ब्लॉग आते हैं। सिंटू मंडल 4092 YouTube चैनल सब्सक्राइब करके रखो। सभी तरह का ट्रैक्टर ब्लॉग, टायर ब्लॉग, फार्मिंग ब्लॉग आते रहते हैं हमारे YouTube चैनल पर। नए नए डिज़ाइन का रिम, नए नए डिज़ाइन का टायर दिखाते हैं सभी साइज में। अलायंस कंपनी, गुडियर कंपनी, अपोलो कंपनी उपलब्ध है गिरन टायर सर्विस के दुकान में। गढ़शंकर रोड, नमशहर, पंजाब, इंडिया से वीडियो बन रहा है। अभी 11-16 टी गुड्डी टायर का स्पेशल बना रहे थे हम। शाम का टाइम है। 11-16 12 PR प्लाई फार्म प्रो मल्टी रेब 303 अलायंस। ट्रैक्टर का रिम जो है चौड़ा करवा के फिर फिटिंग होते हैं 11-16 टायर। रिम का यहाँ पर लाइन लगा हुआ है, देख सकते हैं। एडवांस रिम बना के रखना पड़ता है, खड़े पैर घाक आ जाए तो बनवाना ना पड़े। जो बना हुआ होता है उसी रिम के ऊपर टायर फिट करके रंग करके दे देते हैं। अभी हम दुकान का बैक साइड में दोनों भाई लगे हुए हैं। असली पेंटर वो है आगे वाला, जसनदीप सिंह। बैठा पत्ते भी ठीक है, पहला नहीं